हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं रेशमी नाम की सबसे बेहतरीन आई लव यू शायरी। अगर शायरी का एक लाइन भी पसंद आए दोस्तों तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, हम शायरी को स्टार्ट करते हैं। तुम लाख छुपाओ सीने में एहसास हमारी चाहत का, तुम लाख छुपाओ सीने में एहसास हमारी चाहत का, दिल जब भी तुम्हारा धड़कता है आवाज यहाँ तक आती है। दिल तुम्हारा जब धड़कता है आवाज यहाँ तक आती है।